بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته English for grade 10 Unit 11 Genetically Modified Organisms جینیاتی طور پر ترمیم شدہ حیاتیات پری ریڈنگ پڑھنے سے پہلے لک ایٹ دا پکچرز تصاویر کو دیکھو اینڈ پریڈکٹ اور اندازہ لگاؤ واٹ دا لیسن از اباؤٹ کہ سبق کس چیز کے بارے میں ہے 1957 میں چوزے کی وزن تھی 840 گرام 1978 میں 945 گرام اور 2005 میں 2202 گرام ہو گیا تھا اس میں ماڈیفیکیشن دکھایا گیا ہے جینیٹیکلی ماڈیفائڈ آرگینزم کو دکھایا گیا ہے ایک تصویر میں چوزے کو اور دوسری تصویر میں کراپس فصلوں اور فروٹس کو دکھایا گیا ہے جس میں جینیٹک انجینئرنگ کی گئی ہے ریڈنگ پڑھنا Several centuries ago, kai sadiya pehle, when people started domesticating crops and animals, jab logo ne faslo aur janwaro ko gharelu banana shuru kiya, they also began selection, unhone intikhab bhi shuru kiya, of better plants and animals for breeding, afzaish-e nasl ke liye acche paudon aur جانوروں کا انتخاب بھی انہوں نے شروع کیا بیٹر اچھے پلانٹس پودوں اینڈ اینیملس اور جانور فار بریڈنگ افزائش نسل کے لیے انیشلی ابتدا میں انوئنگلی انجانے میں اینڈ لیٹر آن انٹینشنلی اور بعد میں ارادتاً قصداً بالارادہ انٹینشنلی ارادہ سے اوور تھاؤزنڈز آف ایئرس ہزاروں سالوں سے فارمرز ہیو ڈیولپڈ کسانوں نے تیار کی ہے پلانٹس پودے وتھ ڈیزائریبل ٹریٹس پسندیدہ خصوصیات کے ساتھ ڈیزائریبل جو ہم چاہتے جو ہمارے خواہش ہوں سچ ایز انکریزڈ ریزسٹنس ٹو ڈیزیز جیسا کہ زیادہ مزاحمت بیماریوں کے خلاف انکریزڈ مزید مزاحمت ٹو ڈیزیز بیماری کے خلاف لارجر ییلڈ زیادہ پیداوار and greater nutritional content اور زیادہ غذائی اجزاء ان خصوصیات کے لیے کسانوں نے پودے تیار کی ہیں scientific discoveries سائنسی دریافتیں and technological advances اور تکنیکی ترقی have continuously improved agriculture to improve plant and animal stocks to meet changing societal needs ہیو کنٹینیوسلی اس نے مسلسل امپروو بہتر کی ہے ایگریکلچر زراعت کو ٹو امپروو پلانٹ اینڈ اینیمل اسٹاکس پودوں اور جانوروں کے ذخائر کو بہتر بنانے کے لیے ٹو میٹ چینجنگ سوسائٹل نیڈ تاکہ بدلنے والے معاشرتی ضروریات کو پورا کر سکیں ٹو میٹ مطلب ملنا چینجنگ بدلنے والے سوسائٹل معاشرتی سماجی نیڈ ضروریات بٹ دا ٹرننگ پوائنٹ لیکن ٹرننگ پوائنٹ اے پوائنٹ ایٹ وچ اے سگنیفیکنٹ چینج اکر از کالڈ ٹرننگ پوائنٹ وہ پوائنٹ ہوتا ہے جس میں کوئی بڑی تبدیلی آ جاتی ہے ان دس فیلڈ اس شعبے میں واسطہ دا ڈسکوری آف دا جین کی دریافتی ٹرننگ پوائنٹ کیا تھا اس شعبے میں discovery of the gene کی دریافت and the consequent development of genetics اور اس کی نتیجے میں جینیات کی ڈیولپمنٹ کی ترقی تھی جینیٹکس از دا اسٹڈی آف جینس جینیات یہ مطالعہ ہے جینس کا جینس کیا ہے توارث کی اکائی کو جینس کہتے ہیں جینیٹک ویریشن جینیاتی تغیر کا اینڈ ہیریڈیٹری اور وراثت کا ان لیونگ آرگنیزم زندہ جانداروں میں اٹ از جنرلی یہ عام طور پر کنسیڈر تصور کیا جاتا ہے اور پھر آپ بایولوجی کی فیلڈ اٹ از جنرلی کنسیڈر یہ عام طور پر تصور کیا جاتا ہے اور فیلڈ آف بایولوجی کی فیلڈ بایولوجی کے شعبے بٹ انٹرسیکٹس فریکوینٹلی ود مینی ادر لائف سائنسز لیکن دوسری زندگی کے سینسوں کے ساتھ بھی اکثر اس کا
इंटरसेक्शन होता है, मतलब एक दूसरे को काटते हैं, एक दूसरे के साथ इंटरसेक्शन हो जाता है, यानी उसमें भी ये तस्वुर किया जा सकता है कसरत से। जीन्स और सब यूनिट्स, जीन जीरी इकाइयां है ऑफ डीएनए, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। द इंफॉर्मेशन डेटाबेस ऑफ एनी ऑर्गेनिज्म दैट इज कंटेन इनसाइड द सेल न्यूक्लियस। डीएनए को डिफाइन किया गया है कि डीएनए क्या है, द इंफॉर्मेशन डेटाबेस, मालूमाती डेटाबेस, डेटा मालूमात को कहते हैं, बेस जिसकी बुनियाद रखी गई हो और जिससे मालूमात हम अखज कर सकते हैं, कम वक्त में इसको डेटा बेस के लिए। ऑफ एनी ऑर्गेनिज्म, किसी भी जानदार का, दैट इज कंटेंट, जो मुश्तमिल होता है इनसाइड द सेल न्यूक्लियस, खुलिए के मरकजे में। डीएनए कैरीज, डीएनए रखते हैं, कैरी का अपना माना है ले जाना। मेनी पेयर, बहुत सारे जोड़े ऑफ जीन्स, जीन्स के डेट ट्रांसमिट, जो मुंतकिल करते हैं कैरेक्टर ट्रेट्स, किरदार के खसूसियात ऑफ पेरेंट्स, माँ बाप से टू दियर ऑफस्प्रिंग, उनके औलाद में। जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड और जीएम फूड एज फूड प्रोड्यूस फ्रॉम प्लांट्स और एनिमल्स। जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड, जीनियाती तौर पर तरमीम शुदा खुराक या जीएम फूड, जिसको शायद में जीएम फूड कहते हैं, एज फूड खुराक है प्रोड्यूस्ड, जो पैदा होती है, जो तैयार होती है फ्राम प्लांट्स, पौधों और एनिमल या जानवरों से, हुज़ डीएनए, जिसका डीएनए हैज़ बीन अल्टर, तब्दील किया गया हो थ्रू जेनेटिक इंजीनियरिंग, जेनेटिक जीनियाती इंजीनियरिंग के जरिए। दीज जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, ये जीनियाती तौर पर तरमीम शुदा जानदार और अफन शॉर्टली कॉल जीएमओ, इसको अक्सर मुख्तसर तौर पर जीएमओस कहते हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, जीएमओस। जेनेटिक इंजीनियरिंग इज द प्रोसेस, जेनेटिक इंजीनियरिंग, जीनियाती इंजीनियरिंग इज द प्रोसेस, ये एक अमल है ऑफ मैनिपुलेशन, जोड़ तोड़ का, ऑफ एन ऑर्गेनिज्म जीन, ऑर्गेनिज्म जानदार के जीन्स का, डायरेक्टली बराए रास्त बाय ट्रांसप्लांटिंग डीएनए, डीएनए को मुंतकिल करने से, पेवन करने से फ्रॉम अदर ऑर्गेनिज्म, दूसरे जानदारों से एनएड सेल्स की खोलियों में। इट इज़ डिफरेंट, ये मुख्तलिफ है फ्राम द कन्वेंशनल मेथड ऑफ सेलेक्शन, रिवायती तरीके इंतखाब से, इंतखाब की रिवायती तरीके से ये मुख्तलिफ है, एंड ब्रीडिंग और अफजाइशी नस्ल की, ऑफ प्लांट्स पौधों की, एंड एनिमल्स और जानवरों की, टू गेट डिजायर्ड ट्रेट्स, पसंदीदा खसूसियात हासिल करने के लिए। साइंटिस्ट, साइंसदानों ने फर्स्ट डिस्कवर्ड इन 1946 1946 में सबसे पहले दरियाफ्त किया, डेट डीएनए कैन बी ट्रांसफर बिटवीन ऑर्गेनिज्म, कि डीएनए को जानदारों में मुंतकिल किया जा सकता है। इट इज़ नाउ नोन, ये अब जाना जाता है, दैट देयर आर सेवरल मैकेनिज्म फॉर डीएनए ट्रांसफर, कि डीएनए को मुंतकिल करने के लिए बहुत सारी तरकीबात है, मैकेनिज्म है, एंड दैट दीज अकर इन नेचर ऑन अ लार्ज स्केल, और ये कुदरत में बड़े पैमाने पर होते हैं, वाकई होते हैं, अकर वाकई नेचर, कुदरत में, फितरत में, लार्ज स्केल, बड़े पैमाने पर। द ट्रांसफर ऑफ डीएनए बिटवीन डिजीज कॉजिंग बैक्टीरिया, डीएनए की मुंतकिली बिटवीन डिजीज कॉजिंग बैक्टीरिया, बीमारी पैदा करने वाले बैक्टीरिया में, फॉर डिवेलपिंग रेजिस्टेंस अगेंस्ट एंटीबायोटिक, रेजिस्टेंट मुजाहिमत पैदा करने के लिए तैयार, अगेंस्ट एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक के खिलाफ, इज अ मेजर एग्जाम्पल, बहुत बड़ा मिसाल है ऑफ दिस मैकेनिज्म, इस तरतीब का। द फर्स्ट जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट वॉज प्रोड्यूस इन 1983। द फर्स्ट, पहला जेनेटिकली जीनियाती तौर पर मॉडिफाइड तरमीम शुदा प्लांट, पौधा वॉज प्रोड्यूस, तैयार किया गया था इन 1983 1983 में, यूजिंग एन एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट टुबेको प्लांट, एंटीबायोटिक मुजाहिम तंबाकू पौधे को इस्तेमाल करती हुई। चाइना वॉज द फर्स्ट कंट्री, चाइना पहला मुल्क था टू कमर्शलाइज अ ट्रांसजेनिक क्रॉप, जिसने एक ट्रांसजेनिक फसल को तिजारती बनाया इन द अर्ली 1990s, इब्तदाई 90s में, 1990 के इब्तदा में, विद द इंट्रोडक्शन ऑफ वायरस रेजिस्टेंट टुबेकू, वायरस मुजाहिम तंबाकू
के तारुफ करने से 1990s की दहाई में। यहाँ पर ये तरीका दिखाया गया है जीनेटिक इंजीनियरिंग का, बैक्टीरिया डीएनए से डीएनए एक्सट्रैक्शन, डीएनए निकालना एंड आइसोलेशन अलग करना, क्लोनिंग एंड डिजाइनिंग जीन्स, ट्रांसफॉर्मेशन तब्दील करना, क्लोन ब्रीडिंग। स्टारलाइट अवेटर इज द फर्स्ट जीनेटिकली इंजीनियर प्लांट। स्टारलाइट अवेटर ये नाम है एक पौधे का, ये पहला जीनियाती तौर पर इंजीनियर किया गया पौधा है। दैट इज एबल, जो इस काबिल है टू लाइट ऑफ केरोसिन हो जाए विदाउट द नीड फॉर एक्सटर्नल ट्रीटमेंट्स, बिरूनी मुदाखलतों की जरूरत के बगैर और स्टिमिली या मुहर्रिक के बगैर या स्टिमिलाई के बगैर मुहर्रिक स्टिमिलाई सच एज केमिकल, जैसा कि केमिकल्स और अल्ट्रावायलेट लाइटिंग या अल्ट्रावायलेट रोशनी की जरूरत इसको नहीं होती। द प्लांट हैज बीन डेवलप, पौधे को तैयार किया गया है थ्रू द इंट्रोडक्शन ऑफ डीएनए, डीएनए की तारुफ करने से फ्रॉम लिमिनेसेंट मेरीन बैक्टीरिया इनटू द क्लोरोप्लास्ट जीनोम ऑफ अ कॉमन हाउस प्लांट। एक नूरानी बाहरी बैक्टीरिया के डीएनए को मुतारिफ करने से इनटू द क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट शब्द माया में जीनोम ऑफ अ कॉमन हाउस प्लांट, एक आम घरेलू पौधे के जीनोम में। द स्टेम तना एंड लीव्स और पत्ते ऑफ द प्लांट्स पौधे के कॉन्स्टेंटली इमिट अ फेंट लाइट, मुसलसल एक धीमी रोशनी खारिज कर रही है, सिमिलर टू दैट प्रोड्यूस बाय फाइव फाइल्स, सिमिलर टू दैट जो कि मुशावे है उससे, प्रोड्यूस बाय फायरफ्लाई जो जुगनू पैदा करती है एंड अदर लिमिनेसेंट ऑर्गेनिज्म और दूसरे नूरानी जानदार। सिमिलरली इसी तरह एन इंसेक्ट प्रोटेक्शन जीन कॉल्ड बेसिलस थुरिंजेंसिस हैज बीन ट्रांसफर टू सेवरल क्रॉप्स सच एज कॉटन, पोटैटोस एंड कॉर्न इन ऑर्डर टू रिपेल पेस्ट। एन इंसेक्ट प्रोटेक्शन कीड़े तहफ्फुज की जीन, कीड़े की तहफ्फुज की जीन जिसको बेसिलस थुरिंजेंसिस कहते हैं, इसको मुंतकिल किया गया है कई फसलों में जैसे कि कपास, पोटैटोस, आलू एंड कॉर्न, मक्के, इन ऑर्डर टू रिपेल पेस्ट, कीड़ों को दूर करने के लिए। टोमेटो जीन्स हैव बीन मॉडिफाइड, टमाटर की जीन को तब्दील किया गया है सो दैट द फ्रूट कैन स्टे ऑन द वाइन, इसलिए ताकि पल वाइन बेल पर रहे फॉर अ लॉन्ग टाइम, लंबे वक्त के लिए, एंड डेवलप मैच्योर फ्लेवर और पकने वाला जायका पैदा करे, तैयार करे, पकने वाले जायके को तैयार करने के लिए। हाईली फैटी सोयाबीन हैज बीन जेनेटिकली मॉडिफाइड, इंतहाई चर्बी वाले लोबिया को जीनियाती तौर पर तरमीम किया गया है टू प्रोड्यूस बीन्स, ऐसे बीन्स ऐसे लोबिया पैदा करने के लिए कंटेनिंग लेस फैट जिसमें चर्बी कम हो। द कमर्शियल प्रोडक्शन ऑफ ह्यूमन इंसुलिन, तजारती पैदावार इंसानी इंसुलिन का, यूजिंग अ बैक्टीरियम ईकोरी, बैक्टीरियम ईकोरी को इस्तेमाल करने से इज अनदर वंडर, दूसरा अजूबा है ऑफ जेनेटिक इंजीनियरिंग, जेनेटिक इंजीनियरिंग का। बीटी जीन को ट्रांसफर किया गया है बेसिलस से कॉर्न में, कॉर्न बोरर फीड्स ऑन द कॉर्न प्लांट एंड इंजेस्ट द प्रोटीन एनकोडेड बाय द बीटी जीन, द बीटी प्रोटीन पेनिट्रेट्स एंड कोलैप्स द सेल लाइनिंग, द गट एंड द इंसेक्ट डाइज। इन 2007 में साउथ कोरियन साइंटिस्ट, साउथ कोरिया के साइंटिस्टों ने अल्टर्ड अ कैट्स डीएनए, बिल्ली के डीएनए को तब्दील किया टू मेक इट ग्लो इन द डार्क, इसे अंधेरे में चमकाने के लिए, ग्लो चमकना डार्क अंधेरे में। इन चाइना, चाइना में अ ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट, साइंटिस्टों के एक ग्रुप ने डेवलप तैयार किया ट्रांसजेनिक काउज, ट्रांसजेनिक गाय, दैट वाज इंजीनियर जिसमें इंजीनियरिंग किया गया था टू प्रोड्यूस एन एंटी माइक्रोबियल एंजाइम, एंटी माइक्रोबियल जरासीम हलाक करने वाले एंजाइम को तैयार करने के लिए, दैट इज प्रेजेंट ए लार्ज अमाउंट्स इन ह्यूमन मिल्क, जो मौजूद होता है बड़े मकदारों में इंसानी दूध में, जो इंसानी दूध में बड़े मकदार में मौजूद होता है। इन अनदर सेट ऑफ एक्सपेरिमेंट्स, तजुर्बात की दूसरी सेट में काउज वर जेनेटिकली इंजीनियर्ड, गाय को
जीनियाती तौर पर इंजीनियर किया गया था डेट प्रोड्यूस मिल्क, जो ऐसी दूध पैदा करती है कंटेनिंग सर्टन इम्यूनिटी प्रोवाइडिंग प्रोटीन ऑफ ह्यूमन मिल्क, जो मुश्तमिल होते हैं कुछ मुदाफियात फराहम करने वाले प्रोटीन पर, इंसानी दूध की प्रोटीन पर। अ फ्यू डिकेड्स एगो चंद दहाइया पहले मैनिपुलेशन ऑफ जीन्स इन पीपल, इंसानों में जीन्स की जोड़ तोड़ प्लांट्स एंड एनिमल्स पौधों और जानवरों में वाज जस्ट साइंस फिक्शन, सिर्फ एक साइंसी अफसाना था। टुडे आज इट इज अ रियलिटी, एक हकीकत है। एंड जेनेटिक मॉडिफिकेशन में है मेनी पॉजिटिव एप्लीकेशन इन द फ्यूचर, और जीनियाती तब्दीली में है रख सकते हैं मेनी बहुत सारी रखते हैं बहुत सारे मुस्बत इस्तेमाल इन द फ्यूचर मुस्तकबिल में, इंक्लूडिंग जो मुश्तमिल है द इरेडिकेशन ऑफ मेनी हेरिडिटरी डिजीजेस, बहुत सारी मौरूसी बीमारियों की खात्मा पर मुश्तमिल है। हाई वर्ता हम लाइक मोस्ट साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस, बहुत ज़्यादा साइंसी और टेक्नोलॉजिकल तरक्की, द जेनेटिक मॉडिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म फॉर आवर फूड सप्लाई कैन बी एज डेंजरस एज इट इज़ बेनिफिशियल, ताहम द जेनेटिक मॉडिफिकेशन जीनियाती तब्दीली ऑफ ऑर्गेनिज्म जानदारों का फॉर आवर फूड हमारे खुराक सप्लाई फराहमी के कैन बी एज डेंजरस इतने खतरनाक हो सकते हैं एज इट इज़ बेनिफिशियल, जैसा कि ये फ़ायदेमंद है। बिकॉज ऑफ द पोटेंशियल डेंजर्स ऑफ दिस टेक्नोलॉजी, इस टेक्नोलॉजी की मख्फी खतरात की वजह से जेनेटिकली अल्टर्ड प्लांट्स एंड एनिमल, जीनियाती तौर पर तब्दील शुदा पौधे और जानवर, एंड द फूड सप्लाई खुराक की फराहमी में एज अ प्रैक्टिस, ये एक ऐसा मशक है एक ऐसा अमल है दैट शुड बी वेरी टाइटली कंट्रोल, जिसको मजबूती से काबू करना चाहिए एंड केयरफुली स्टडीड और एहतियात से मुतालिया करना चाहिए बिफोर इट बिकम्स एन एक्सेप्टेड एंड कॉमन प्रैक्टिस, इससे पहले कि कबूल और आम मशक आम प्रैक्टिस बन जाए। अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से इट मे ऑलरेडी बी टू लेट फॉर देट, ये इसके लिए बहुत पहले ही बहुत देर हो सकती है। इट मे ऑलरेडी ये हो सकता है बी टू लेट कि इसके लिए बहुत लेट हो फॉर देट इसके लिए। GMO जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म आर ऑलरेडी प्रिवेलेंट, पहले से आम है मुरविज है इन सुपर मार्केट्स एंड ग्रॉसरी स्टोर्स, सुपर मार्केट्स और करियाना के स्टोर्स में अक्रॉस द वर्ल्ड पूरी दुनिया में। बट मैन्युफैक्चरर्स लेकिन सनअतकार कारीगर आर नॉट रिक्वायर्ड, उनको ये भी ज़रूरत नहीं है टू लेबल फूड्स, खुराक को लेबल करने का एज हैविंग बीन मेड, कि ये बनाया गया है फ्राम GMO से, लेकिन सनअतकारों ने ऐसा लेबल भी नहीं लगाया कि ये GMO है। एज अ रिजल्ट इसके नतीजे में millions of people purchase, लाखों लोग purchase खरीदते हैं and eat और खाते हैं GMOs genetically modified organism every day हर दिन without even knowing it, यहाँ तक कि इसे जाने बगैर बहुत सारे लोग लाखों लोग इसको खाते हैं और purchase करते हैं खरीदते हैं। Yet we do not even know if they are harmful to our health, अभी तक yet we do not know, यहाँ तक कि हम अभी तक नहीं जानते इफ दे आर हार्मफुल टू आवर हेल्थ, अगर वो हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह। वी डू नॉट रियली नो, हमें हकीकत में मालूम नहीं है हाउ GMOs में इफेक्ट और बॉडीज की किस तरह GMO मुतासर करेगी हमारे अजसाम को और आवर इकोसिस्टम या हमारे माहौलियाती निज़ाम को। When we play with DNA, जब हम DNA के साथ खेलते हैं, we may be making changes, हम ऐसी तब्दीलियाँ कर रहे होंगे that have all sorts of dangerous repercussions, जिसमें बहुत सारे हर किस्म के all sorts of dangerous repercussions, तमाम किस्म के खतरनाक असरात, including जो मुश्तमिल है some that we may not even realize for several generations, जिसको हम कई नस्लों तक उसको महसूस नहीं करेंगे, हो सकता है इसको हम महसूस नहीं करें। वन ऑफ द मेन कंसर्न्स, अहम खदशात में से एक अबाउट GMOs के बारे में इज द अनप्रिडिक्टेबिलिटी, गैर मुतवक्कियत है ऑफ द बिहेवियर ऑफ अल्टर जीन्स, अल्टर तब्दील शुदा जीन्स के बर्ताव का सलूक का गैर मुतवक्कियत है एंड ऑफ द बैक्टीरिया और बैक्टीरिया की।
प्लांट्स पौधों की एंड एनिमल और जानवरों की दैट इंटरैक्ट विद द अल्टर्ड ऑर्गेनिज्म जो तआमुल करते हैं तब्दील शुदा जानदारों के साथ. फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर अ क्रॉप ऑफ कॉर्न जेनेटिकली मॉडिफाइड, मक्के का एक फसल जो कि जीनियाती तौर पर इंजीनियर किया गया हो, तरमीम किया गया हो इसमें, टू बी लेस ससेप्टेबल कि वो कम हसास हो टू अ पार्टिकुलर इंसेक्ट एक खास कीड़े के खिलाफ, मे टेक ऑन अदर अनवांटेड कैरेक्टर्स, हो सकता है कि वो दूसरा नापसंदीदा खसूसियत पकड़ ले ड्यू टू द चेंज तब्दीली की वजह से. इट में ये भी हो सकता है फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर बिकम मोर ससेप्टेबल टू अनदर डिजीज कि दूसरी बीमारी के खिलाफ बहुत ज़्यादा हसास हो जाए, और इट कुड डेवलप अ टफर स्किन ऑन इट्स कर्नल्स, और इट कुड डेवलप या ये तैयार कर सकती है बना सकती है अ टफर ज़्यादा सख्त स्किन जिल ऑन इट्स कर्नल दानों पर, और इट कुड डिक्रीज द क्रॉप्स एबिलिटी या ये फसल की काबिलियत को कम कर सकती है टू प्रोड्यूस विटामिन ई कि वो विटामिन ई पैदा करें. मोर फ्राइटनिंग ज़्यादा खौफनाक इज़ द डोमिनो इफेक्ट है ऑफ जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड बुनियादी तौर पर तब्दील शुदा खुराक का. डोमिनो इफेक्ट ये है कि एक दूसरे के बाद आने वाले असरात को एक पहले एक आता है फिर दूसरा आता है फिर तीसरा, इसको डोमिनो इफेक्ट कहते हैं. एनी चेंज इन ऑर्गेनिज्म डीएनए हैज द पोटेंशियल टू अफेक्ट नॉट ओनली द ऑर्गेनिज्म बट आल्सो एनीथिंग दैट फीड्स ऑन इट. एनी चेंज कोई भी तब्दीली इन ऑर्गेनिज्म डीएनए ऑर्गेनिज्म जानदार के डीएनए में हैज द पोटेंशियल ये काबिलियत रखती है टू अफेक्ट को मुतासर करे नॉट ओनली द ऑर्गेनिज्म न सिर्फ जानदार को बट आल्सो एनीथिंग कोई भी चीज दैट फीड्स ऑन इट जो इससे खुराक करती है इंक्लूडिंग अस बशमूल हमारे स्टडीज वियर मुतालिया जहाँ पर जेनेटिकली मॉडिफाइड सोया एंड कॉर्न वर फेड टू मेमल्स, जहाँ पर जेनेटिकली मॉडिफाइड लूबिया और मकई को मेमल ममालिया को खिलाया गया था फाउंड डेट ये पाया गया था डेट अ जी एम ओ डाइट ऑफन लेड टू लिवर एंड किडनी प्रॉब्लम कि जेनेटिकली मॉडिफाइड खुराक अक्सर लेवर जिगर और गुर्दों के मसाइल पैदा करते हैं. फर्दर मजीद जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट और एनिमल जीनियाती तौर पर तब्दील शुदा तरमीम शुदा पौधे और जानवर कुड इंटरब्रीड विद वाइल्ड पॉपुलेशन, वो इंटरब्रीड मिल सकते हैं विद वाइल्ड पॉपुलेशन जंगली आबादियों के साथ इंटरब्रीड कर सकते हैं बैन नस्ल दो नस्लों को मिलाना मिल सकते हैं क्रिएटिंग प्रॉब्लम जो मसाइल पैदा करेगी सच एज पॉपुलेशन एक्सक्लूजन जैसा कि आबादी का इंफिजार होना आबादी के धमाके होना और क्रैश या हादसा का और अपस्प्रिंग या वे डेंजरस ट्रेड्स या अपस्प्रिंग या ऐसे औलाद का पैदा होना वे डेंजरस खतरनाक ट्रेड्स खसूसियात के साथ विच वुड गो फर्दर टू हार्म द डेलिकेट इकोसिस्टम जो मजीद जाएगी डेलिकेट नाजुक इकोसिस्टम को हयातियाती निज़ाम को नुकसान पहुँचाने के लिए मजीद जाएगी वुड गो फर्दर मजीद जाएगी. विद द रेपिड डेवलपमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी साइंस और टेक्नोलॉजी की तेज तरक्की की वजह से मोर वेराइटी ऑफ जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड एंड ऑर्गेनिज्म विल कम इनटू आवर लाइफ तो ज़्यादा तनव वाले मोर मजीद रंग बरंग मुख्तलिफ किस्म के जेनेटिकली मॉडिफाइड बुनियादी तौर पर तरमीम शुदा खुराक और जानदार वेलकम आएंगे इनटू आवर लाइफ हमारी ज़िंदगी में इन सराउंडिंग हमारे इर्द गिर्द ड्यू टू द डिज़ायर इस ख्वाहिश की वजह से टू मेक मोर फूड अवेलेबल मोर क्विकली कि हम बनाए ज़्यादा खुराक मैसर करें मोर क्विकली बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ एंड मोर चीपली और ज़्यादा सस्ता देन एवर बिफोर माजी की नस्बत द जनरल बिहेवियर ऑफ द डिवेलपर ऑफ दिस टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म जनरल उमूमी बिहेवियर रवैया ऑफ द डिवेलपर तैयार करने वाले का ऑफ दिस टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म इस किस्म के जानदारों का एंड फूड और खुराक का शुड बी प्रॉफिट वो क्या होगा मुनाफा हो शुड भी जरूर होगा प्रॉफिट मुनाफा विद सेफ्टी तहफ़ के साथ ऑफ कंज्यूमर्स विद सेफ्टी तहफ़ हिफाजत के साथ ऑफ कंज्यूमर सारिफिन का इन द एनवायरमेंट और माहौल द एग्री बिजनेस ज़रूरी कारोबार नीड्स को ज़रूरत है टू स्लो डाउन टू आहिस्ता करें एंड स्टॉप और बंद करें सेलिंग अस GMOs हमें GMOs फरोख करना बंद करें अनटिल देयर सेफ्टी इज सर्टन यहाँ तक जब तक कि इसकी हिफाजत यकीनी न हो अनटिल जब तक देयर सेफ्टी उनकी हिफाजत इज सर्टन यकीनी हो. तो यहाँ पर चैप्टर की ट्रांसलेशन ख़त्म हो जाती है. दुआ में याद रखिएगा. अल्लाह हाफिज़. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.